सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। तो आज मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम पिज़्ज़ा चैलेंज है और ये मैं कर रही हूँ अपने हस्बैंड के साथ। और ये मेरे हस्बैंड हैं और मैं तो चाह रही थी कि मेरा बेटा इनके साथ करे, लेकिन वो अभी एग्री नहीं था, इसलिए मैं इनके साथ पिज़्ज़ा चैलेंज करूँगी। तो आप सलाम करें पहले। चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कौन जीतता है आज का चैलेंज। ये फर्स्ट चैलेंज है मेरे चैनल पर, आप लोग जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये मैं हूँ और ये मेरे हस्बैंड और ये हमारी पारी हो रही है। चलिए इसको कट करें। स्पीड से खाएं, जीतना ही ऐसे ही बस। हर किसी के चैनल पे चैलेंज चल रहे हैं, मैंने कहा हम भी ट्राई करते हैं। उम्मीद है आप लोग पसंद करेंगे। पिज़्ज़ा बहुत स्पाइसी है। ये हमने पिज़्ज़ा भी ऑर्डर किया है। और आपका कौन सा? टिक्का और मेरा है फजीता। स्पाइसी है। हाँ तो मुश्किल लग रहा है, मैं तो नहीं जीत सकती। मैंने अभी तक सिर्फ 2
का ये फर्स्ट है। चैनल को सब्सक्राइब करें और आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। और ये देखें पिज़्ज़ा यहाँ पर ख़त्म हो चुका है और मेरे देखें 4 पीस अभी बाकी हैं। और नेक्स्ट जो चैलेंज आएगा वो इससे भी बेस्ट आएगा, आप लोग जरूर देखिएगा। के लिए अल्लाह हाफिज़। यहाँ पर देखें 4 पीस बचे हैं और फिनिश हो चुका है यहाँ पर।